इस वीडियो में दिखाएंगे होकीपो शू रैक मॉडल नंबर AR3658 का आसान असेंबली। बॉक्स में आपको ये पार्ट्स मिलेंगे: 2 साइड सपोर्ट, 3 शू शेल्फ, 1 बैक सपोर्ट रॉड, 1 टॉप शेल्फ, 3 बैक पैनल, 19 स्क्रू, 1 अम्ब्रेला होल्डर, 1 एलन की। यहाँ साइड सपोर्ट और शेल्फ के ग्रूव्स मैच करने हैं। अब आपको एक साइड सपोर्ट और शू शेल्फ को स्क्रू से फिट करना है। अब टॉप शेल्फ और साइड सपोर्ट को स्क्रू से फिट करना है। अब बैक पैनल को शेल्फ में स्लाइड करना है। अब दूसरे साइड सपोर्ट को शेल्फ के साथ फिट करना है। अब सपोर्ट रॉड फिक्स करना है। अब अम्ब्रेला होल्डर फिक्स करेंगे। अब होकीपो शू रैक रेडी है।